में शामिल करता हूँ। इसके बाद चने का छिलका। वैसे तो चने की चूरी होने के बाद कोई अलग से इसकी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन फिर भी पशु जो इसकी महक है उसको काफ़ी पसंद करता है, तो इसलिए मैं ये भी इसमें शामिल कर लेता हूँ। और यहाँ आप देख पाएंगे मैं इनमें सभी का मिश्रण न बनाकर केवल 3 जो चूरी हैं उसी को मैं इसमें शामिल कर रहा हूँ, क्योंकि ये मेरा जो पशुओं के सामने जो डालने के जो तरीका है उसमें आप इसको शामिल मान सकते हैं। तो मैं यहाँ जो चना चूरी है, सोयाबीन चूरी है और जो चने का छिलका है, इसका ही मिश्रण तैयार करके एक बड़े बर्तन में रखता हूँ। और जो